और मेरा नाम है नमन। इस बार हम फेक फेवरेट्स जैसे स्टॉर्म पेगासस, एल ड्रैगो, लाइटनिंग एल ड्रैगो, बुल या रेड बुल या रॉक लियोन वर्सेस एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर एफएस बाय टाकारा टॉमी। अभी फिलहाल हम मैच करने जा रहे हैं। सबसे पहला मैच होगा स्टॉर्म पेगासस वर्सेस एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर। फर्स्ट बैटल एल स्टॉर्म पेगासस। तो हमारा पहला मैच का विनर है एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर। अब सेकंड बैटल विथ फैंग रॉक लियोन। अभी करते हैं। तो इसका भी विनर है एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर। नाउ डी अब होगा बुल के साथ। बुल को ज्यादा ही जल्दी हार गया। इसका भी विनर है एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर। स्टार्ट। अब फाइनल शोडाउन, ये दोनों एक ही में बैठे हैं। अब है लाइटनिंग एल ड्रैगो वर्सेस एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर। तो आपने देखा ही, अब तो इन चारों के चारों हारे, खासकर बुल इतनी जल्दी हारा। हमें लगा कि एल ड्रैगो लाइटनिंग एल ड्रैगो जिसे बोलते हैं वो लगा के जीतेगा। हमें क्या पता था कि एल ड्रैगो डिस्ट्रक्टर इतनी आसानी से इन लोगों को हरा देगा। तो हम बोलते हैं कि इनका रियल लीजिए। अभी ये जो पढ़ते हैं अभी आपको अमेज़न पे देखते ही हैं, तो कभी कॉस्मिक पेगासस, गैलेक्सी पेगासस, ये सब बेबल तो आप देखते ही हैं। रियल लीजिए लेकिन। और मैं इतना इच्छा करता हूँ आपकी लाइफ जाए, लाइफ अच्छी मतलब हो, और गुड लक फॉर द